हेलो वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपको फिर से एक नई वीडियो। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Realme 9i मोबाइल में आप रिंगटोन को कैसे चेंज करवाएंगे। दोस्तों अपने मनपसंद की रिंगटोन कैसे सेट कर पाएंगे। और दोस्तों सबसे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक हमारे चैनल पे आप नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि दोस्तों आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल में आ जाए। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको करना है कि अपना सेटिंग ओपन करना है। और दोस्तों जैसे सेटिंग ओपन करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आएंगे और यहाँ पे देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन। तो दोस्तों आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आएंगे और यहाँ पे देखने को मिलेगा दोस्तों यहाँ पे आप कौन से, यहाँ पे सिम नंबर 1 यानी 2 नंबर यानी कौन से सिम में आप रिंगटोन को सेट करना चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सिम कार्ड सेलेक्ट कर लेना है और दोस्तों यहाँ पे हम 1 नंबर पे सेट करके दिखाएंगे आपको। दोस्तों 1 नंबर पे जैसे ही क्लिक करें, अब दोस्तों यहाँ पे सारी मोबाइल की रिंगटोन यहाँ पे शो कर रही है, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सारी की सारी मोबाइल की रिंगटोन है। अगर रिंगटोन मोबाइल की रिंगटोन को चेंज करना चाहते हैं तो मोबाइल की भी कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आप कोई भी सॉन्ग या गाना लगाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे ऊपर देखने को मिलेगा सेलेक्ट फ्रॉम कस्टम का ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे सेलेक्ट फ्रॉम फाइल का ऑप्शन आ रहा है, दोस्तों आपको उस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो भी आपके म्यूजिक यानी कि दोस्तों जो भी आपने रिंगटोन को लोड करके रखा है यानी कि दोस्तों आप डाउनलोड करके रखा है वहाँ पे आज सारी की सारी शो करेंगी। तो दोस्तों आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है, यानी कि दोस्तों सुन के भी आप लगा सकते हैं। सेलेक्ट कर लिया और आपको थोड़ा नीचे बैक आ जाना है। और बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपका सक्सेसफुली यहाँ पे रिंगटोन सेट हो चुकी है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप Realme 9i मोबाइल में अपने मनपसंद की रिंगटोन सेट कर पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो से सही जानकारी मिले तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें।